पत्रकार संरक्षण समिती व सामाजिक संस्थेच्या वतीने धानोराय ते ब्लँकेट वितरण सोहळा संपन्न थंडीच्या गारठ्यात मिळाली मायेचीऊ श्यामसुंदर राठी दिवाळीनंतर जाणवणारी थंडी आता बरीच वाढलेली आहे बंद घरातही या थंडीचा गारठा जाणवतो मात्र ज्यांना आपल्या रोजच्या उदरनिर्वाहाची चिंता असते असे अनेक जीव जे जी रस्त्याच्या कडेला फुटपाथवर अनेक दुकानांच्या दुकानांचाळुशाने मंदिर परिसरात झोपलेले असतात त्यांचा विचारही अंगावर काटा आणतो पण फक्त न करता या परिस्थितीवर मात करणारे व जपणारे आवश्यक ठरते गेल्या अनेक आमच्याकडून ब्लँकेट वाटपाचा एक स्तुत्य उपक्रम राबवला जातो या आकडाच्या थंडीत ब्लँकेटच्या रूपात मायेची उप देऊन थंडीने गारठलेल्यांच्या चे चेहऱ्यावर हास्य फुलवणारी ठरते अशी भावना आर्वे येथील ज्येष्ठ समाजसेवी श्यामसुंदर राठी यांनी व्यक्त केली एक डिसेंबर रोजी धानोरा येथे पत्रकार संरक्षण समिती वर्धा जिल्हा इंडिया शास्त्री सोशल फोरम एन एन सी सी युनिट देवडे व श्यामसुंदर राठे मित्र परिवार यांच्या संयुक्त विद्यमाने आयोजित ब्लँकेट मास्क वितरण सोहळ्याप्रसंगी ते बोलत होते कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी रेखा कावडे तर प्रमुख अतिथी म्हणून ज्येष्ठ समाजसेवी पंकज चांडक हरिभाऊ मांदाडे राजू लभाणे विलास कुलकर्णी श्रीकांत वाघ गिरीश राठी नरेश कुमरे पत्रकार संरक्षण समितीचे अध्यक्ष शशांक चताळे एन अधिकारी कॅप्टन मोहन गुजरकर ऑल इंडिया शास्त्री सोशल फोरमचे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष इम्रान राही राष्ट्रीय सचिव किरण फुलझेले उपविभागीय अभियंता विजय नाकले पत्रकार अनिल गावंडे संतोष देशमुख मंचावर प्रामुख्याने उपस्थित होते पत्थर की कीमत क्या कोई भी आदमी उसको पत्थर की कीमत नहीं बता सका शाम होते होते वो एक जोहरी के पास में पहुंचा जोहरी जानते हो ना आप लोग जो कीमत पहचानता है किसकी हीरे की उसके पास में पहुंचा और जैसे ही वो पत्थर उसने उसको दिखाया तो जोहरी के हो की आंखें चकाचौंध होगी जैसे उसने वो पत्थर देखा तो ये शिष्य ने पूछा कि भाई इसकी कीमत क्या है पत्थर की तो जोहरी बोले मैं इसके बदले में आपको 20 करोड़ रुपए देने को तैयार हूं तो पत्थर मुझको दे दो तो उसको भगवान गौतम बुद्ध ने पत्थर बेचने के लिए नहीं कहा था बल्कि कीमत मालूम करने के लिए कहा था और उसको दिन भर में पहली बार वो पत्थर की कीमत कीमत मालूम पड़ी कि इसकी कीमत 20 करोड़ है जैसी उसको मालूम पड़ा वो वहां से निकलने लगा तो फिर उसको जोरी ने रोका कि बोले इसकी कीमत आपको कम लग रही है क्या चलो बोले ठीक है दे दो मैं इसको तुमको चालीस करोड़ रूपये देता हूं तो उसको बेचने के लिए नहीं कहा था भगवान गौतम बुद्ध ने बल्कि कीमत मालूम करके आने के लिए कहा वहां से सीधा वो भगवान गौतम बुद्ध के पास आया और दिन भर की जो घटना थी वो पूरी घटना उस, उसने भगवान गौतम बुद्ध गौत को बताई कि बोले सबसे पहले मुझे एक आलू बेचने वाला आदमी मिला जो मुझको बारह दर्जन जो जो मुझको दो बोरा आलू देने को तैयार था उसके बाद में एक आम बेचने वाला मिला जो मुझको बारह दर्जन आम देने के लिए तैयार था और आखिर में मुझको एक जोहरी मिला जो इस पत्थर की कीमत 40 करोड़ रुपए मुझको देने को तैयार था तो भगवान गौतम बुद्ध ने कहा कि तुमने मुझसे पूछा था कि आदमी की जिंदगी की कीमत क्या है इस सवाल का जवाब मुझसे पूछा था तो देखो एक पत्थर की कीमत का अंदाजा दुनिया में नहीं लगाया जा सकता तो एक आदमी की जिंदगी की कीमत क्या है इसका अंदाजा कैसे लगाया जा सकता है तो कौन सा आदमी आपके काम आ जाए राठी जी उसी में एक आदमी जिनकी कीमत का आप अंदाजा नहीं लगा सकते तो असल में मैं आपको बताना चाहूंगा कि वो जो भगवान गौतम बुद्ध ने अपने शिष्य को जो पत्थर दिया था वो कोई मामूली पत्थर नहीं था बल्कि वो दुनिया का सबसे महंगा रूबी हीरा था जिसकी आज तक चतारे साहब कोई कीमत नहीं लगा सका तो आप भी ऐसी बनिए जैसे राठी साहब है ऐसा हीरा बनिए बनिए और अपने कामों से समाज को और देश को ऐसे ही रोशन करते रहे मैं दुआ करता हूं कि ईश्वर उनको लंबी उम्र दे और उनके माध्यम से हमारे वर्धा जिले में ही नहीं बल्कि हमारे पूरे महाराष्ट्र में विदर्भ में उनके माध्यम से ऐसे उपक्रम होते रहे और चतारे सा उसके गवाह बनते रहे इन्हीं शब्दों के साथ में मैं अपने अपने लंबे भाषण को यहीं पर समाप्त करता हूं जय हिंद जय भारत धन्यवाद सर मान्य उद्घाटक मान्य शांति राठी यांनी कार्यक्रमाचं उद्घाटन शुभारंभ करावं असं मी त्यांना विनंती करतो तर लाभार्थ्याचे ना नाव घेत आहे स्टेज स्टेजवर यावे। त्यापूर्वी आभार सपना वाडोय सपना उपस्थित आहे मान्य उदघट

यानंतर सविताई पाडवा यांनी स्टेजवर या विनोद वाघगोळे यांनी सुद्धा स्टेजवर येऊन आपलं ब्लँकेट घेऊन जावं यानंतर संदीप कावडे उपस्थित <coughs> <coughs> क्या नाम दर सुधाकर जी हो? सुधाकर जी भो गोविंद राहुल गोविंद जी राहुल यानी सुधा स्टेज पर आओ

व्हिडिओ आवाज वर्धा की गणेश भूतळा वर्धा